बेपनाव महबबत उनसे हो गई और दुनिया को जताना था एक मंच का सहारा था और शेरो शायरी का वहाना था तो सफरे इश्क की इश्क में इश्क की कहानी सुनिये मेरे जुबानी महबूब से महबबत नकाम आए मेरे हिस्से मेना चैनो आराम आए दिन को ढूढ़ने जो निकले हम अपना हमसफर ठकहार के लोटे हर शाम आए ना पूछिये ना पूछिये है कितनी उनसे दिल लगाने के जुस्तिजू उनकी बेरुखी ही मगर में हिस्से इनाम आए और सोचा हमने भी कि एक दिन नाम कमाएंगे खूग उसी दिन से फहरिष्ट में हम बदनाम आए और जब तै हुआ के गुस्ताखों को मिलेगी सजा आवा में नजरों में हम ही सरयाम अब जब क्या है कि जब भी इश्क की बात होती है तो इश्क का जो गम और दर्द का जो पलिड़ा है वो हमेश्य भायरी होता है जो उसमें अच्छे पल भी होते हैं उसको लोग भूल जाते हैं तो आज उन अच्छे पलों की बात करते हैं तो इस आपा धापी में जब फस जाता है यह जीवन कभी तो व्याकुल मन हो जाता कभी तडपता है चितवन लेकिन प्रिय तुम्हारे नैना लेकिन प्रिय तुम्हारे नैना जैसे शूल को फूल मिले एक मिलन को ही जैसे मैं प्रतिपल जीती हूँ प्रिय तुम्हारे जो आशिक है वो अपनी माशुका के लिए कि तेरे ही नूर ने जिन्दगानी में ऐसी रोशनी सी कर दी है तेरे ही नूर ने जिन्दगानी में ऐसी रोशनी सी कर दी है कि रातों को भी उजाले कुछांद ढूंढा नहीं करता तेरे ही हसी चहरे कछाया एक नशा ऐसा कि खूबसूर्ती के पैमाने अब मैं औरों से पूछा नहीं करता तेरी तस्वीर दिल के आईने में जब से उतरी है तेरे सिवा नाम कोई और ये सोचा नहीं करता और देख तेरे हूठों की हरारत और आँखों में शरारत को ये दिल जब गुस्ताखिया करने पे आए तो मैं रोका नहीं करता और तेरा ही अक्स पाकर के हुआ दिल मगरूर कुछ ऐसा कि ये अपनी ही किये जाए मेरी भी नहीं सुनता इतना सब होने के बाद भी मेरी दो लाइन की सला है कि मिर्शाद जो सबसे नशीला है तो इन मेरी सोओं मिर्शाद जो सबसे नशीला है महबत नाम है उसका तलब एक बूंद की उसकी सला परहेज ही अच्छा तो अच्छा